नमस्कार। आजकल आपने देखा होगा कफ सिरप को लेके बहुत हल्ला मचा हुआ है कि छोटे बच्चों में कफ सिरप देना है कि नहीं देना। आज इन सभी भ्रांतियों पे फुल स्टॉप लगाते हुए पहले समझ लेते हैं होता क्या है। कफ कोल्ड के अंदर एक नॉर्मल सिम्टम है, एक नॉर्मल प्रक्रिया है जिससे छोटे बच्चों में जो म्यूकस जमता है वो एयरवे से बाहर आ जाता है और लंग्स स्वतः प्रोटेक्ट हो जाते हैं। तो बहुत सारे बच्चों में हमें दवाई देने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, बस उनके गले को आराम देना होता है, जो किसी भी तरल पदार्थ से हम दे सकते हैं, जैसे गर्म पानी है, गर्म दूध है, गर्म दाल का पानी, चावल का मांड, सूप, जिससे उनके गले की खराश भी कम हो जाएगी और खांसी भी कम हो जाएगी। तो बहुत छोटे बच्चों में दवाई की आवश्यकता ना के बराबर पड़ती है। आपने देखा होगा अगर कफ की वजह से छोटे बच्चों में सांस की दिक्कत बढ़ जाती है या वो बिल्कुल नहीं सो पा रहे हैं, हम उन्हीं केसेस में रिकमेंड करते हैं कि उन्हें कोई दवाई की आवश्यकता होती है, नहीं तो वो स्वतः ही ठीक हो जाती है। इंडियन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स भी कहता है कि 2 से 4 साल छोटे बच्चों में कभी कफ कोल्ड की दवाई नहीं देनी है अनलेस अंटिल इंडिकेटेड हो कि कोई और कारण से हमें दवाई देना पड़ रहा हो। तो हो क्या रहा है, आजकल जो कफ सिरप है इसमें 2 से 3 इंग्रेडिएंट्स डाले जाते हैं ताकि बच्चों को जल्दी रिलीफ हो, लेकिन अगर उनमें एंटीहिस्टामिनिक्स और डीकंजेस्टेंट्स हैं तो वो करते क्या है, आपकी ब्रीदिंग को बहुत स्लो कर देते हैं जिससे वो छोटे बच्चों में जानलेवा हो सकता है। तो प्लीज बिना प्रिस्क्रिप्शन के कभी दवाई ना लें, मेडिकल काउंटर से कभी ना लें। आपके पीडियाट्रिशियन अगर रिकमेंड करे तो तभी दवाई लें, नहीं तो सिर्फ उनसे सलाह लेकर घरेलू नुस्खों से आप खांसी को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। खांसी सिरप को बिना प्रिस्क्रिप्शन के उपयोग में ना लें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें और सजग रहें। धन्यवाद।